अस्सलाम वालेकुम। हमें खराटे क्यों आते हैं? ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ में हर शख्स को खराटे जैसी नापसंदीदा कैफ़ियत से ज़रूर गुज़रना पड़ता है। ये कैफ़ियत बच्चों, बूढ़ों, मर्द और औरत हर एक में पैदा हो सकती है। दुनिया में तकरीबन हर पाँचवां शख्स इसका मुसलसल आदी है। ये एक इंतहाई बुरी आदत है, लेकिन साथ में जिस्मानी और ज़हनी सेहत को शदीद मुतासर करती है। ये आपकी सेहत के साथ साथ दूसरों की नींद, आपके जीवन साथी की नींद को भी मुतासर करती है।